महाभारत का एक अत्यंत महत्वपूर्ण प्रसंग है चौसर क्रीड़ा। चौसर क्रीड़ा के बाद पांचाली अपनी पीड़ा को भरे दरबार में व्यक्त करती है। यह कविता कुलवधू पांचाली के अपमान और दर्द की झलक दिखाती है। जाने माने विख्यात कवि सृजन जी के द्वारा रचित यह कविता कुपित याज्ञसेनी कविता है। हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, कुल वधू है तुम्हें पुकार रही। दुर्योधन ने जो व्यवहार किया ये तुम सबको क्या लगा सही। मेरे केश पकड़कर लाया है, करता दुशासन दुर्व्यवहार। आर्यों की सब माताओं ने क्या नहीं दिया कोई संस्कार। मैंने तो दाव नहीं खेला, मैंने तो दाव नहीं खेला चौसर की शाही क्रीड़ा में। है दोष नहीं जब कहीं मेरा, तो क्यों मैं ऐसी पीड़ा में। संपत्ति न मैं किसी राजा की, जो हारे मुझको खेल जुआ। दादा तुम तो नीति प्रिय हो, तब तुम क्यों इतने लाचार हुए। जब गंगा सुत कुछ कह न सका, कृष्णा ने राजा से पूछा। दुर्योधन इतना दुष्ट है तो सम्राट दंड क्यों दे न सका। द्रौपदी ने बारी बारी से प्रश्नों का ढेर लगा डाला। धृतराष्ट्र विदुर और द्रोणा के मानो मुंह ऊपर लग गया ताला। आखिर में बरसी पांडव पर, आखिर में बरसी पांडव पर, किस बूते पर हो मेरे पिया। कुछ कहो बतारो क्या सूझा, मुझको बाजी में लगा दिया। मछली की आंख भेदना था तो करके बिहार लाए हो। अर्जुन गांडी वो कहाँ गुम है, क्यों ऐसे शीश झुकाए हो। जब मीन चक्षु संधान किया, तब हृदय मेरा हर्षाया था। मन ही मन में आह्लादित थी, मन चाहा वर जो पाया था। माँ कुंती ने मुझे बांट दिया, बन गए पति पांचों भाई। दुर्दशा देख है सी मेरी, तुम सबको लाज नहीं आई। मैं समझी थी बड़भागन हूँ, रणवीरों की मैं सबला हूँ। पर अब ऐसा लगता मुझको, डरपोकों की मैं अबला हूँ। है गदा कहाँ गांडीव कहाँ, है गदा कहाँ गांडीव कहाँ। क्या जंग लगी तलवारों को, सो धिक्कार तुम्हें मेरा, धिक्कार तेरे हत्यारों को। अरे घुंघरू बांध लो चूड़ी पहनो, गलियों में नाचो छम छम छम। नहीं बेचारी मुझको समझो, नेहर से भाई बुलाए हम। हुआ पांचों का बल क्षीण तो क्या, मेरे कृष्ण अकेले काफी हैं। उद्दंड नीच आताई को कभी ना देते माफी हैं। जो पता लगा मेरे वीर को, जो पता लगा मेरे वीर को, क्षण वरना देर लगाएंगे। नंगे पैरों हिरणागति से मेरे वीर कन्हैया आएंगे। नहीं भगीनी मैं लाचार हूँ, नहीं भगीनी मैं लाचार हूँ। मधुसूदन मेरा भाई है, लगता है दुशासन दुर्योधन तेरी मौत शीर्ष पर आई है। होती है भ्रुकुटी वक्र जहां, कोहराम वही मच जाता है। केशव हथियार उठा ले तो फिर काल भी ना बच पाता है। जो आए भैया सभा मध्य, यदि आए भैया सभा मध्य, तो कोई नहीं बच पाएगा। जब चक्र सदर्शन घूमेगा, सब मूली सा कट जाएगा। ना बने निपुती माँ तेरी, ना बने निपुती माँ तेरी, को रब शुद्ध गण कुछ गौर करो। अतिशय अक्षम्य अपराध किया, न सर मृत्यु कम और धरो। इतना सुनकर गर्जा दुर्योधन, इतना सुनते गर्जा दुर्योधन। दुर्योशासन देर लगाओ ना, निर्वस्त्र करो पांचाली को, जंघा पर मेरी बिठाओ ना। अग्रज की आज्ञा पाकर के दुशासन पट को रहा खींच। द्रौपदी अधीर हुई मन में, साड़ी हाथों से रही भीज। कुछ ना सूझा तब टेर भरी, कुछ ना सूझा तब टेर भरी। बोली सुनिए मेरे गिरधारी, अब कोई नहीं अतिरिक्त तेरे, प्रभु लाज रखो है लाचारी। कान्हा की शान निराली है, कान्हा की शान निराली है। वो दौड़े दौड़े आते हैं, जब कोई भक्त पुकार करे, निर्बल का बल बन जाते हैं। था चक्र सुदर्शन चला दिया, जब गजने टेर लगाई थी। एक की खातिर बस अपनी सारी ठकुराई बिसराई थी। मुट्ठी भर तंदुल के बदले दो लोक सुदामा पाया था। एक बार पुरंदर के कारण उंगली पर अचल उठाया था। अब की द्रौपदी की बारी थी, अब की द्रौपदी की बारी थी। वो रो रो कर कन्हा या कृष्णा पुकारी थी। हो गए रास्ते बंद सभी, अब अंतिम राह मुरारी थी। हुए कृष्ण कृपालु कृष्णा पर, हुए कृष्ण कृपालु कृष्णा पर। माधव जो करुण पुकार सुनी, जहाँ देखो साड़ी ही साड़ी, धरती अंबर तक चिरमुनी। अनवरत खींचता रहा चीर, पर छोर दूसरा पा न सका। हो गया चूर थक कर लेकिन, साड़ी की था लगा न सका। था बहुत अचंभित दुशासन, ये नारी है या साड़ी है।
द्रौपदी में हाड़ मांस भी है कि सारी नारी साड़ी है। मूर्छित होकर गिरा दुशासन, मूर्छित होकर गिरा दुशासन, निर्वस्त्र द्रौपदी कर न सका। 10 सहस्त्र हस्ती का बलशाली, शर्मिंदा था बस मर न सका। कभी यज्ञ सैनी ने नटवर को साड़ी का टुकड़ा बांधा था, बदले में आज मुरारी ने साड़ी में साड़ी नांदा था। श्री कृष्ण भाव के भूखे हैं, श्री कृष्ण भाव के भूखे हैं, भक्तों की श्रद्धा प्यारी है। ऋण चुकता करते ब्याज सहित, माधव की लीला न्यारी है, माधव की लीला न्यारी है, माधव की